देखिए ये वाला इंजन है ना, इस इंजन को हम लोगों को इस पे लगाने का है, काय पे, इस वाले टैंकर पे पानी के, क्योंकि इसको बोलते हैं मड मिक्सर बनाने के लिए। इसमें 2 बॉल लगेंगी, एक यहाँ से इन होगा और एक यहाँ पे इसको होल करेंगे तो इन और आउट हो जाएगा। तो जिसमें जो मड होता है ना, मड उसको बैंड उसको मिलाने के लिए। और क्या काम करेगा कि इनके अंदर जो होल है ना, इनके यहाँ से वो मट्टी को काटने के लिए काम करता है, ठीक है ना। तो हम लोग बैठे हुए, हमारी मशीन है, ठीक है, और हमें इस पर मड मिक्सर इस पर लगाने का, सेट करने का है।